हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक्यूप्रेशर से बताने जा रही हूँ जिन लोगों को ठंड यानी विंटर्स के सीज़न में पेट में नॉइज़ की आवाज़ आती है, या इस तरह से आवाज़ आती है। कभी ज़ोर से आती है कि बाहर तक लोगों तक सुनाई पड़ जाती है, या कभी कभी हल्की से महसूस होती है जो अपने आप को पता चलती है जिसको हो रही होती है। तो आज मैं उसी का एक्यूप्रेशर से ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। उस नॉइज़ को कहते हैं बॉरबोरीगाइमस, इंग्लिश वर्ड होता है, ठीक है। रैमलिंग नॉइज़ भी कहते हैं उसे। तो पेट में गुड़गुड़ाहट होना, पेट में गुड़गुड़ाहट होती क्यों है विंटर्स में? पहली चीज़ तो ये ध्यान रखिए, ज़रूरत से ज़्यादा ठंडा हो रहा है। ठंडे में क्या हो रहा है, जो हम बाहर जो है जैसे जा रहे हैं, तो मतलब लोग जो जा रहे हैं बाइक पे या पैदल ही जिस भी या किसी भी व्हीकल से जा रहे हैं, तो ठंडी हवा क्या हो रही है, नाक के ज़रिए बॉडी के अंदर जा रही है। और अगर घर में भी है तो घर में क्या होता है, हीटर ज़्यादा चलता रहता है, तो उससे क्या होता है, उसके बाद जैसे बाहर को जाते हैं तो ठंडा गर्म होकर पेट में हवा चली जाती है। अब नाक से हवा चली गई ठंडी, तब पेट में गुड़गुड़ाहट होगी। खाना आपने ठंडा खा लिया, ठंडी एक तो होता है चूल्हे का गर्म वाला, वो वाला ठंडा खा लिया, या फिर जिसकी तासीर ही ठंडी होती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो खाने वाली, जो कितनी भी गर्म खा ले वो बॉडी को ठंडा कर देती है। एक तो वो चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ ये होगी कि आपने पानी तो नहीं पिया, पानी की कमी करी। अब खाना जो डाइजेस्ट होने के लिए गर्मी चाहिए थे बॉडी में, खाने के साथ तो पानी नहीं पीना चाहिए, मगर अलग से पीना चाहिए। पानी आपने अगर पिया तो ठंडा ही पी लिया, थोड़ा सा उसका ठंडक ख़त्म होकर रवा पी लीजिए, या फिर बहुत तेज़ गर्म नहीं पीजिए, क्योंकि बहुत तेज़ गर्म पिएंगे तो कहीं आपके बीपी रेज़ होने का डर ना रहे कि बीपी बढ़ जाए, ठीक है। इस बात का भी ध्यान रखिएगा। और ज़रूरत से ज़्यादा चाय कॉफ़ी इतना ना लीजिए कि आपकी बॉडी में प्रॉब्लम हो जाए, तो इस चीज़ से भी बचिए, ठीक है। और जैसे कुछ वैसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से पेट में ज़्यादा गुड़गुड़ाहट होती रहती है। कुछ लोगों के पेट में ही प्रॉब्लम ऐसी होती है कि इसकी वजह से गुड़गुड़ाहट होने लगती है। कभी कभी क्या होता है कि लेट नाइट खाना खा रहे होते हैं, ठंडा ही खा लेते हैं, या बाहर कुछ ऐसा चीज़ होती है फिर ठंडा ही खा लेते हैं, तो उस वजह से भी पेट में जब गुड़गुड़ाहट होने लगती है। रात के टाइम में ध्यान रखिए, ठंड के सीज़न में विंटर्स में दही या छाछ रात में ना लीजिए, चावल भी रात में ना खाइए, उसकी जगह आप सही खाना खा लीजिए, डाइट सही रख लीजिए। और जो पेट में गुड़गुड़ाहट हो रही है इस टाइम में सभी के हो रही है, लगातार हो रही है ठंड की वजह से, तो अब क्या होता है, ठंड जैसे बॉडी में चलिए खाना पानी सही कर लिया, अब पता चला बॉडी में एंटर तो कर रही है, वो एंटर कहाँ से कर रही है, पैर, अगर आपके सॉक्स नहीं पहन रखे, पैर में ठंडक अगर ज़्यादा आ रही है, पैर में ठंडक ही ज़्यादा लग रही है, तब भी पेट में गुड़गुड़ाहट हो रही होगी। या फिर आपकी जो भी बॉडी के पूरे सेल होते हैं, सेल में जो पोर्स होते हैं, पोर्स यानी जो छेद होते हैं, उसके ज़रिए बॉडी के अंदर हवा जा रही होती है, तो वो क्या होता है, वो अंदर अंदर बॉडी के अंदर नमी बता देता है, उसकी वजह से ठंडक हो जाती है। या फिर कुछ लोग जो होते हैं काम कर रहे हैं, जैसे लेडीज़ है घर में काम कर रही, तो कपड़े गीले हो गए, यानी कुछ हाथ पर ज़्यादा काम कर रहे हैं, इतने हाथ कपड़े गीले हो गए, स्वेटर गीले हो गए, जो भी कपड़े पहन रखे हैं, अब उनको चेंज करने की जगह वो सुखाए भी नहीं और गीले ही पहने रहे, तो पेट में गुड़गुड़ाहट होती है, पेट में ठंडक लग जाती है। या फिर आपने स्टमक एरिया में सही से कपड़े नहीं पहन रखे हैं, जो बेली बटन के पास अगर कवर नहीं है तो ठंडक बैठ जाती है, ठीक है। कभी कभी कुछ मेडिसिन के साइड इफेक्ट होने की वजह से भी पेट में गुड़गुड़ाहट होती है। पहले तो चेक कर लीजिए गुड़गुड़ाहट हो क्यों रही है। अगर विंटर्स की वजह से हो रही है, ठंड कोल्ड ठंडी हवा की वजह से पेट में गुड़गुड़ाहट है, तो ये पॉइंट आपको बिल्कुल सही कर देंगे। और बाकी अगर कोई और प्रॉब्लम है तब तो देखिए टाइम कितना लगेगा, बॉडी पर डिपेंड करता है, और कोई और प्रॉब्लम होता है तो आपके डायग्नोस होने के साथ ही पॉइंट को डिसाइड कर जाएगा, ठीक है। लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंच का टेप है, स्किन फिल्ली टेप है, कोई ऐसा टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स करा उन्हें पता है कि पीछे में यूज़ होती है बियल मैग्नेट, जो एक तरफ से येलो होती है, एक तरफ से व्हाइट होती है, टोन शेडर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है। नॉर्थ पोल साउथ पोल, ये बियल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के कैपेसिटी को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर इतनी दी गई है जो ह्यूमन बॉडी के कैपेसिटी को स्टिमुलेट कर सके, बैलेंस कर सके। पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ वो TCM के बताने जा रही हूँ, जिन्होंने TCM पढ़ी वो लोग समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM के पॉइंट पे मैं तो आपको बियल मैग्नेट सजेस्ट करूँगी, बाकी लोगों को जिनको कलर की नॉलेज है वो लोग कलर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि हर पॉइंट का हर डिजीज़ के अकॉर्डिंग अलग अलग कलर होता है। और कलर का ये ध्यान रखना पड़ता है, अगर पानी लग गया या पसीना आ गया तो कलर का फंक्शन ख़त्म हो जाता है। तो बियल मैग्नेट में ये नहीं रहता कि पानी लग गया तो कुछ काम नहीं करेगा, बियल मैग्नेट गीले होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस ध्यान रखिए कि पेपर की क्वालिटी, टेप की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, जिससे कि मैग्नेट अच्छे से चिपका रहे, ठीक है। अब जो पॉइंट की लोकेशन है वो समझ लीजिए। ये देखिए हमारी मिडिल फिंगर है, मिडिल फिंगर में जो इंडेक्स फिंगर की तरफ मेडेन चलती है इसको कहते हैं लीवर।
तो ये लीवर का थर्ड पॉइंट है। इसी मिडिल फिंगर में मिड में जो मेरिडियन स्टार्ट होती है वो स्प्लीन। तो अपर जॉइंट से जब मिडिल जॉइंट की तरफ बढ़ेंगे तो बिल्कुल बीच में मिड में पॉइंट आता है SP का 6, ठीक है। फिर रिंग फिंगर से मिडिल फिंगर से सीधी एक लाइन रिस्ट के मिड तक जाती है। तो ये जो मेरिडियन चलती है इसको कहते हैं कंसेप्शनल वेसल। तो ये CV का 6 पॉइंट है। इसी मिडिल फिंगर का हाफ मिड चलेंगे रिस्ट तक इस तरह से। तो ये जो मेरिडियन चल रही होती है स्टमक की चल रही होती है। तो देखिए ये जो यहाँ पे पॉइंट आएगा ये स्टमक का 27 है और ये स्टमक का 29 है, ठीक है। और यहाँ थंब से इधर को जब आते हैं और इंडेक्स फिंगर का हाफ, तो ये दोनों का जो मिलने वाला पॉइंट होता है इसको लीवर का 13 बोलते हैं, ठीक है। और फिर मिडिल फिंगर में बैक साइड जो 2 पॉइंट है, बीच में जो मिडिल फिंगर में मेरिडियन ख़त्म हो रही होती है वो गॉल ब्लैडर की ख़त्म हो रही होती है। तो मिडिल जॉइंट से जब अपर जॉइंट की तरफ बढ़ेंगे तो पॉइंट आता है गॉल ब्लैडर का 34। और इसी मिडिल फिंगर में इंडेक्स फिंगर की तरफ जो मेरिडियन होती है ख़त्म हो रही होती है वो स्टमक की होती है। तो ये पॉइंट स्टमक का 39 पॉइंट है, ठीक है। अब पेट में गुड़गुड़ाहट हो रही है, इस गुड़गुड़ाहट की वजह से कभी लूज मोशन होता है, कभी कॉन्स्टिपेशन होता है, कभी दर्द इतना तगड़ा होता है। तो इन पॉइंटों को करा जाएगा सीडेड। सीडेड करने का तरीका रहेगा कि बियल मैग्नेट पेपर टेप में से जब येलो विजिबल होती है तो इसको कहते हैं सीडेड, और जो स्किन पर टच होना है वह वाइट टच होना है। तो मैं आपको एक पॉइंट अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ। ये देखिए ये हमारा हो गया सीडेड, येलो की विजिबिलिटी आ रही है तो ये सीडेड हो गया। इस तरह से दोनों हाथों में लगेंगे पॉइंट। और अगर आपको पता है कि आपके अल्ट्रासाउंड वॉइस में कुछ डिटेक्ट हुआ है कि क्या रीज़न है तो उसके हिसाब से पॉइंट अलग से ऐड ऑन कराए जाएंगे। क्योंकि अगर म्यूकस हो रहा है, म्यूकस की वजह से या फिर कुछ अल्सर फिर प्रॉब्लम तब भी गुड़गुड़ाहट हो जाती है, तो ये उस पर काम नहीं करेंगे, ठीक है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि लोगों को पता चल जाए कि पिछले सभी तरह के डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दोबारा कोई प्रॉब्लम नहीं आती। बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। सी यू नेक्स्ट टाइम।